तो हेलो फ्रेंड, आप सभी कैसे हो? ऐसा करती हूँ बहुत अच्छे हो गए और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आप सभी को बता दूँ मेरे तरफ हो रही है बहुत ज़्यादा बारिश। हाँ जी, क्या हो? ये मेरा बच्चा समझ लो बहुत ज़्यादा परेशान करता है। आप सबके लिए तो एक छोटा सा ब्लॉग बनाऊंगी, ज़्यादा नहीं फिलहाल घर में ही। और आज इतनी बारिश हो रही है ना बहुत ज़्यादा, करके क्या बताऊँ। मैंने उसी में डाला है वीडियो में। यहाँ देखो मौसम बड़ा ठंडा मौसम। देखो मैं कह रही कपड़े सूखने के लिए डाल दूँगी, तो आज तो वो भी नहीं हुआ। कल से कपड़े धोकर डाल लिए हैं, कप ऐसे ही पड़े हैं। आप भी दिखाती हूँ। देखो देखो मेरे कपड़ों का ढेर ऐसे लगा है। अब ये देखो इतनी ठंडी ठंडी हवा, ये तो मौसम देखो बरसात वाला। ये ठंड इतनी बहुत ज़्यादा, हवा भी चल रही है। आप सभी को दिखाती हैं, एक मिनट। देखो मौसम, देखो कोठी का ऐसा लग रही है कि बादल और कोठी तो एक ही मिल गई है। कितना ठंडा ठंडा। तो बरसात भी ज़्यादा ही लगती है होगी। और आप सभी किस किस चीज़ पे रोटी बना रही हो? गैस पे, चूल्हे पे? मुझे बताना प्लीज़। फिलहाल तो हमारा एक सिलेंडर है अभी भरा हुआ, और मतलब अभी चल रहा है वो भी, मतलब ये 2-3 दिन में ख़त्म होने वाला है फिलहाल। क्योंकि अगर वो ख़त्म हो गया फिर तो मुझे चूल्हे पे बनाना पड़ेगी यहाँ पर बहुत ज़्यादा करके। अरे इतने महंगे सिलेंडर कर दिए हैं फिर, और मिल भी नहीं रहे हैं अभी तो। खुद किसी के यहाँ भी नहीं मिल रहे होंगे सिलेंडर। और देखो, ये देखो हमारा तो इधर पे चूल्हा भी ख़राब हो गया है। देखो सब टूट गया है सारा। देखो कैसे बनाएंगे रोटी जब ख़त्म हो जाएगा तो सिलेंडर। देखो हम गाँव का मौसम देखते हैं, गली का। गली देखो हमारी, देखो पानी। हाँ जी बेटे, ये मेरा घर। मैंने सिलेंडर दिखा दिया है, कब सिलेंडर चुराने हैं बताइए। मेरे मगर पे देखिए सिलेंडर है। यह सिलेंडरों को सच्ची में पीपी आगे किधर आ गई। ये तो सिलेंडर में सबसे ज़्यादा कमी है, सच्ची क्या बताएं। हमारी तो मासी का से मतलब वो सिलेंडर ख़त्म हो गया है ना, वो तो चूल्हे पे बना रही है फिलहाल। मेरा अभी ख़त्म नहीं हुआ, हमारी यहाँ ख़त्म नहीं हुआ है। और ठंड इतनी लग रही है, देखो कैसे हाथ ये खड़ा हो रहा है सब। बिजली इतनी कड़क रही है, आज लग रही है इतनी बारिश होगी सच्ची में, बहुत ज़्यादा करके, बहुत ज़्यादा करके। इतनी ठंड लग रही है। हमने तो ये भी मतलब रख दिया था लैप वगैरह, अब वो भी निकाल लिए ठंडी के मारे। रात इतनी ठंड, इतनी आंधी, मतलब बहुत ज़्यादा करके। ओके बाय बाय। अगर आप सभी को ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर करना, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर करते जाना। ओके बाय बाय।